हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में आप लोग का। तो वहीं बीएसएससी इंटर स्तरीय टाइपिंग टेस्ट का जो मामला है उसके लिए अंतिम आदेश जो जारी हुआ था सामान्य प्रशासनिक विभाग से, वो ये अंतिम आदेश है जो जारी किया गया था 20 जून 2020। उसके इससे रिलेटेड और कोई आदेश अभी तक सामान्य प्रशासनिक विभाग की तरफ से नहीं आया है। तो इस लेटर में भी ओनली टाइपिंग नॉलेज का ही बात किया गया है, जो कि इस रिलेटेड मैं वीडियो लगातार बनाते आ रहा हूँ। यहाँ देखिए, समाहरणालय लिपिकीय संवर्ग, इसको ध्यान में देखना है और हम लोग विज्ञापन देखते हैं कि ऐसा एक पोस्ट है कि नहीं है। तो यहाँ देखिए, निम्नवर्गीय लिपिक समाहरणालय, आप लोग देख पा रहे हैं, सामान्य प्रशासनिक विभाग और कई विभाग में लिपिकीय है, लेकिन मैं ये स्पेशली ये सामान्य प्रशासनिक विभाग के समाहरणालय संवर्ग का मैं बात कर रहा हूँ। ऐसे तो बहुत सारा है, देख सकते हैं आप लोग, और विभाग में भी है, लेकिन मैं समाहरणालय संवर्ग का स्पेशली कह रहा हूँ। देखिए, ये भी सामान्य प्रशासनिक विभाग का ही है, लेकिन यहाँ समाहरणालय नहीं लिखा हुआ है। उसी तरह से ये श्रम संसाधन विभाग का है, ठीक है। और मैं इसलिए ऐसा कह रहा हूँ कि जितने भी टाइपिंग पोस्ट हैं उसका 50% सिर्फ और सिर्फ ये समाहरणालय संवर्ग में 1751 है। टोटल लगभग 3000 टाइपिंग पोस्ट है, जिसमें कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकन तकनीकी योग्यता के रूप में है। देखिए, लगभग 1751 यानी कि 60% लगभग सीट इसी में है, इसलिए मैं इस पर विशेष फोकस करता हूँ। तो आइए, इसके द्वारा ऑफिशियली लेटर, जो आखिरी लेटर आया हुआ है, इसे तो तमाम आप लोग नियमावली देख चुके हैं, लेकिन ये लेटेस्ट ये है 29/6/2020 का, उसके बाद से नहीं आया है। उसमें भी सब कुछ लिखा हुआ है, लेकिन हम मुख्य पॉइंट बता देना चाहते हैं। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता कंप्यूटर संचालन, कंप्यूटर टंकन के ज्ञान के साथ ही इंटरमीडिएट निर्धारित है। तो वही है कि भाई आयोग के पास ये बात पहुँची कि विभाग द्वारा जारी हर एक लेटर में सिर्फ और सिर्फ नॉलेज के अकॉर्डिंग ही टाइपिंग टेस्ट लेने की बात किया जा रहा है कि कैंडिडेट कैपेबल, मतलब कैपेबिलिटी है कि नहीं उसके पास टाइपिंग का, वो टाइपिंग कर सकता है कि नहीं, बस इतना ही भर विभागीय आदेश है। अब आयोग इससे हट करके भाई कोई स्टेप न उठाए ताकि स्टूडेंट को परेशानी हो और सीट सारी वैकेंट चले जाए। देखिए, साफ साफ ज्ञान लिखा हुआ है, तमाम लेटर, तमाम विज्ञापन, न्यूज़पेपर वाले बात भी में भी यही है। तो आयोग भी इस बात को समझे कि भाई स्टूडेंट इसी के अकॉर्डिंग तैयारी कर रहा है। स्टूडेंट भी नियमावली खंगाल चुका है विज्ञापन के साथ साथ। संचालन एवं टंकन का ज्ञान मतलब स्टूडेंट के पास उतना नॉलेज है कि नहीं कि टाइपिंग कर सकता है या नहीं। बस यही था, ये आखिरी लेटर है, इसलिए मैं सोचा ये डिस्कस कर दूं। ऐसे पहले भी डिस्कस कर चुका हूं, चूँकि तो बातें भूल जाती है, इसको ताज़ा करने के लिए कुछ कुछ आते रहना चाहिए बीच बीच में न्यूज। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ये स्टूडेंट के साथ साथ आयोग भी देखे कि भाई बच्चा लोग इसी के अकॉर्डिंग चल रहा है, नॉलेज के अकॉर्डिंग ही तैयारी कर रहा है, कोई स्पेशलिस्ट नहीं हो पा रहा है। अगर स्पेशलिस्ट लिया जाएगा तो सीटें सारी वैकेंट रह सकती हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए हर कैंडिडेट के पास, ताकि वो भी अवेयर हो जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए।